Hello and welcome to my YouTube channel RPN Sharma. Myself Nitin Kumar. हाय फ्रेंड्स, हम कर रहे थे गेट सीरीज। आज मैं आपके लिए ले आया हूँ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स प्रीवियस ईयर सॉल्यूशंस। ये हमारे पास गेट का सिलेबस है। इसमें जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो है हमारे पास स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, shear force and bending moment, deflection of beams, transformation of stress and strains, combined stresses, bending stress in beams, shear stress in beams, torsion of circular shafts, columns, springs, thick and thin, slender slash spares, then moment of inertia। तो हम कर रहे थे गेट सीरीज। गेट सीरीज में हम सब्जेक्ट कर रहे थे सोम में हमने 3 पार्ट कंप्लीट कर लिए थे। आज हम करेंगे पार्ट फोर्थ पार्ट में हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है? ग्रुप 1 गिव्स द शेयर डायग्राम्स। ठीक है, ग्रुप 1 में हमारे पास क्या दिया हुआ है? शेयर डायग्राम्स दी हुई है। ठीक है, और ग्रुप 2 में क्या दिया हुआ है हमारे पास? डायग्राम्स ऑफ बीम्स। ठीक है, लोडिंग डायग्राम दी हुई है। ठीक है, कौन सी डायग्राम दी है? लोडिंग डायग्राम। ठीक है, बी में हमारे पास लोडिंग डायग्राम दी है और ग्रुप 1 में दी है हमारे पास शेयर डायग्राम्स। ठीक है, तो हमने ग्रुप 1 वाले डायग्राम को ग्रुप 2 वाले डायग्राम से मैच करवाना है। ठीक है, तो सॉल्यूशन हम लिखेंगे। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे? पी वाला। ठीक है, पी वाले को देखेंगे। पी में हमारे पास क्या है? हमारे पास सबसे पहले तो जो होता है चेंज इन शेयर फोर्स dV/dx इक्वल टू लोड के बराबर होता है। दैट मीन्स हम बोल सकते हैं स्लोप ऑफ शेयर फोर्स डायग्राम इक्वल टू लोड इंटेंसिटी के बराबर होता है। ठीक है, मतलब जो हमारे पास स्लोप होगा शेयर फोर्स डायग्राम का वो किसके बराबर होगा? लोड इंटेंसिटी के बराबर। ठीक है, तो आते हैं हम पी पॉइंट पे। पी पॉइंट पे हमारे पास क्या है? ठीक है, पी पॉइंट। ठीक है, पी पॉइंट में हमारे पास जो शेयर डायग्राम है इसमें कुछ स्लोप है। ये है हमारे पास कुछ स्लोप है। ठीक है, ये स्लोप है हमारे पास शेयर फोर्स डायग्राम में। ठीक है, होल स्पेन में स्लोप है। यहाँ पे भी स्लोप है, यहाँ पे भी स्लोप है, यहाँ पे भी, मतलब होल डायग्राम में स्लोप है। होल डायग्राम में स्लोप होने की वजह से इसका मतलब हो गया कि यूडीएल एक्ट कर रहा है होल स्पेन पे। ठीक है, बी में क्या है? स्लोप है होल डायग्राम में। सो इसका मतलब हो गया कि हमारे पास क्या है? यूडीएल है होल डायग्राम में। दैट मीन्स होल बीम पे हमारे पास क्या है? यूडीएल एक्ट कर रहा है। ठीक है, तो यूडीएल किस में एक्ट कर रहा है हमारे पास? होल डायग्राम में। होल डायग्राम में हमारे पास यूडीएल एक्ट कर रहा है पॉइंट थर्ड के साथ। दैट मीन्स पी का जो ऑप्शन होगा वो होगा थर्ड। अब आते हैं हम क्यू पे। क्यू पे हमारे पास क्या है? हमारे पास जो स्लोप है वो हमारे पास खाली एंड पोर्शन पे स्लोप है। शेयर फोर्स डायग्राम में खाली एंड पोर्शन पे स्लोप है। इसका मतलब खाली एंड पोर्शन पे हमारे पास क्या एक्ट करेगा? यूडीएल। ठीक है, तो एंड पोर्शन पे हमारे पास यूडीएल कहाँ पे एक्ट कर रहा है? ऑप्शन ए पे। ठीक है, दैट मीन्स क्यू। क्यू का जो हमारे पास आंसर आएगा वो आएगा 1। ठीक है, आर। आर पे हम देखें तो हमारे पास जो स्लोप है वो 0 है। स्लोप क्या है? 0। यहाँ पे देखो तो यहाँ पे स्लोप 0 है, यहाँ पे स्लोप 0 है, स्लोप 0 है। होल डायग्राम में
स्लोप 0 है। ठीक है, होल डायग्राम में हमारे पास स्लोप 0 है। इसका मतलब हुआ कि इसमें जो हमारे पास ऑप्शन आएगा वो कौन सा ऑप्शन आएगा? ऑप्शन नंबर 2। आर के लिए ऑप्शन नंबर 2 आ गया हमारे पास। और एस की बात करें हम, तो इसमें हमारे पास जो कांस्टेंट स्लोप है खाली एंड पोर्शन पे कांस्टेंट स्लोप है, खाली एंड पोर्शन पे कांस्टेंट स्लोप है। इसका मतलब पॉइंट लोड एक्ट कर रहा है, तो इसका ऑप्शन आ गया 4। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन आ गया 3124, 3124। ठीक है, ये हमारे पास ऑप्शन मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर ए से। सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले हमारे पास कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है। स्टेटमेंट है हमारे पास, स्टेटमेंट फॉर लिंक्ड आंसर क्वेश्चन 13 और 14 के लिए हमारे पास दिया हुआ है स्टेटमेंट। ठीक है, ए टू स्पैन कंटिन्यूस बीम। ठीक है, इसमें हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है? टू स्पैन कंटिन्यूस बीम दिया हुआ है, हैविंग इक्वल स्पैन्स ईच ऑफ लेंथ एल। ठीक है, ईच की लेंथ कितनी है? एल। इज सब्जेक्टेड टू ए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, जिसपे यूडीएल लग रहा है पर यूनिट लेंथ। ठीक है, द बीम हैज कांस्टेंट फ्लेक्सुरल रिजिडिटी। जो फ्लेक्सुरल रिजिडिटी है ई आई, वो क्या है? कांस्टेंट। फ्लेक्सुरल रिजिडिटी होती है ई आई, तो वो क्या है? कांस्टेंट है। ठीक है, तो क्वेश्चन दिया हुआ है हमारे पास, द रिएक्शन एट द मिडल स्पॉट। रिएक्शन निकालनी है, दैट मीन्स आर निकालना है मिडल स्पॉट पे। ठीक है, तो सॉल्यूशन देखेंगे। हमारे पास केस दिया हुआ है एक, हमारे पास इस तरीके का केस दिया हुआ है। ये क्या है? कंटिन्यूस बीम का केस दिया हुआ है। इसको ऐसे बनाओ, ऐसे बनाओ, एक ही चीज है। ठीक है, तो हमारे पास क्या दिया हुआ है? दो स्पैन दिए हुए हैं, ये ए है, ये बी है, ये सी है। दो स्पैन दिए हैं, इसकी भी लेंथ एल है और इस स्पैन की भी लेंथ हमारे पास दी है एल। ठीक है, इस पूरे स्पैन पे लग रहा है हमारे पास यूडीएल, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। ठीक है, ये कितना लग रहा है? डब्ल्यू पर ए यूनिट लेंथ। ठीक है, अच्छा जी, अगर इसको हम सिंप्लीफाई करें तो इसमें बताया है कि रिएक्शन निकालनी है हमने एट मिडल स्पॉट पे। मिडल स्पॉट पे यानी यहाँ पे एक रिएक्शन निकालनी है, यहाँ पे रिएक्शन निकालनी है, दैट मीन्स ये निकालना हमने आर ऑफ बी। ठीक है, आर ऑफ बी निकालना है, तो आर ऑफ बी कैसे निकलेगा? आर ऑफ बी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमारे पास जो डिफ्लेक्शन है एट बी पे कितनी डिफ्लेक्शन हमारे पास हो रही है? डेल्टा बी इक्वल टू 5/384 W into 12 raised to power 4 divided by EI डाउनवर्ड। तो ये हमारे पास कौन सा केस है? ये जो डिफ्लेक्शन हमारे पास, डिफ्लेक्शन का जो फार्मूला है, ये है हमारे पास एक सिंपली स्पोर्टर का फार्मूला। ठीक है, हमारे पास अगर सिंपली स्पोर्टर बीम है एक, ठीक है, जिसपे हमारे पास यूडीएल लग रहा है। ठीक है, तो उसकी जब हमें डिफ्लेक्शन निकालनी है वो कितनी होगी? जैसे मैं रफ में बता देता हूँ। अगर हमारे पास कुछ इस तरीके का बीम है, ये हमारे पास सिंपली सपोर्टेड बीम और इस पे यूडीएल लग रहा है, इसमें जो डिफ्लेक्शन डेल्टा होगी वो किसके बराबर होगी? इसका डायरेक्ट फार्मूला है डिफ्लेक्शन इक्वल टू 5/384 W L रेज टू पावर 4, ये L है, W L रेज टू पावर 4 बाय EI। ठीक है,
ये कुछ ऐसा केस है हमारे पास दिया हुआ। ठीक है, तो W हमारे ये 5/384 सेम आ गया फार्मूले का। W आ गया इंटू लेंथ, लेंथ कितनी है हमारे पास, ये आ गया L और ये L, ये कितना आ गया 2L। ठीक है, 2L⁴/EI। ठीक है, एंड डेल्टा डैश बी, डेल्टा डैश बी कितना होगा, ये हमारे पास क्या आया, ये आ गया हमारे पास डिफ्लेक्शन। ठीक है, डिफ्लेक्शन को रोकने के लिए हमारे पास कुछ रिएक्शन लगेगी, तो वो होगी हमारे पास -R/2L³ डिवाइडेड बाय 48EI। ठीक है, तो ये कैसे आया, ये हमारे पास रफ में करेंगे हम। हमारे पास अगर केस है सिंपली सपोर्टेड बीम का, और हमारे पास सेंटर में हमारे पास लोड एक लग रहा है P। ठीक है, सिंपली सपोर्टर का केस है, अगर हमारे पास सेंटर में लोड P लग रहा है तो इसकी जो डिफ्लेक्शन होगी डेल्टा, वो कितनी हो जाएगी, वो होगी हमारे पास PL³/48EI। ठीक है, PL³/48EI के बराबर। ठीक है, तो P इस केस में हमारे पास कितना है, R। ठीक है, क्योंकि रिएक्शन जो है अपवर्ड लग रही है, तो जितने भी अपवर्ड फोर्सेस होती हैं उनको हम नेगेटिव लेते हैं। दैट मीन्स R नेगेटिव में लिया, और इंटू L, L कितना है, लेंथ है हमारे पास, लेंथ हमने पीछे ही देखी कि हमारे पास L+L 2L है, 2L³/48 फार्मूले का है और EI भी फार्मूले का है। ठीक है, तो ये आगे हमारे पास इतना, ये अपवर्ड लग रही है इसलिए नेगेटिव लिया हमने। ये हमारे पास फोर्स जो लग रही थी डाउनवर्ड, ये हमने क्या ली, पॉजिटिव ली। ठीक है, फ्रॉम compatibility condition, net deflection at B should be 0। ठीक है, कंपैटिबिलिटी के अकॉर्डिंग देखें तो जो नेट डिफ्लेक्शन है वो 0 होनी चाहिए। ठीक है, दैट मीन्स 5/384 इंटू W इंटू 2L⁴ divided by EI minus R into 2L³ divided by 48 EI equal to 0। फर्दर एम्प्लाइज दैट, इसमें से अगर हम R निकालें तो R की वैल्यू निकल जाएगी 5/4 WL। ठीक है, तो 5/4 हमारे पास WL क्या है, आंसर है। तो ऑप्शंस में अगर हम देखें 5/4 WL। ठीक है, तो 5/4 WL हमारे पास कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ऑप्शन सी से मैच कर रहा है। सो ऑप्शन सी इज द correct answer. If you like the videos, then like, comment, share and subscribe my YouTube channel.